अस्सलाम वालेकुम। अमूमन हम दोस्तों हम कहते हैं कि अगर ट्रैक आपका रेड हो तो पेट्रोल एवरेज बहुत अच्छी है, ठीक है। तो अगर आप देखें ये इसका पेट्रोल प्लग सॉरी बिल्कुल साफ़ सुथरा निकला है, लेकिन अगर देखा जाए तो देखें यहाँ पर इसने ब्लैक शेड देना स्टार्ट कर दिया है। तो अब क्या वजह हो सकती है कि ये ब्लैक शेड आ रहा है। हालांकि हम जितने भी मैकेनिक आजाद भाई हैं एक दूसरे को कहते हैं जी कि इसका जो है ना रेड शेड आ रहा है तो ब्लैक पेट्रोल बहुत ज़्यादा अच्छा एवरेज दे रहा है, ठीक है। तो अब ये ब्लैक शेड आना चाहिए। अब इसका हम क्या चीज़ सही करें या क्या चीज़ हम की ओके करें कि दोबारा यही जो है ना रेड शेड आना स्टार्ट कर दे। तो मुझे आप भाइयों की कमेंट का बहुत इंतज़ार रहेगा। आप भाई कमेंट में बताएं कि इसके साथ हम क्या करें कि ये बिल्कुल दोबारा रेड शेप में आ जाए। और इसके अलावा एक और मेरे जहन में ये सवाल आ रहा था कि प्लग कितनी शेड्स का निकलता है, 3 शेड्स का निकलता है, 4 शेड्स का निकलता है, और उन शेड का क्या मतलब होता है। जिस तरह ब्लैक निकलेगा, ब्राउन निकलेगा, बिल्कुल वाइट निकलेगा, ठीक है। और एक और शेड भी निकलती है जिसमें ये बिल्कुल साफ सुथरा होता है। तो इन 4 शेड्स का क्या मतलब है। बहुत शुक्रिया, नवाजिश।